بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. محترم حاضرین، قرآن کریم کے 27 پارے کی منتخب آیات کی تفسیر آپ کی خدمت میں پیش کی جائے گی. 26 پارے کے آخر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتوں کے آنے کا واقعہ بیان کیا گیا. فرشتے انسانی شکل میں حضرت ابراہیم کے پاس آئے. حضرت ابراہیم نے ان کو مہمان سمجھا، ان کی خدمت میں گوشت پیش کیا، بھنا ہوا بچڑے کا گوشت پیش کیا، تو ان لوگوں نے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا. حضرت ابراہیم ڈر گئے کہ کیا بات ہے، لوگ کھانا نہیں کھا رہے. تو ان لوگوں نے بتایا کہ ہم لوگ اللہ کے فرشتے ہیں. اب یہاں سے 27 پارہ اسٹارٹ ہوا ہے. قال فما خطبکم ایھا المرسلون. ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کہ اے اللہ کے فرشتوں، تم کس لیے آئے ہو، کیا معاملہ ہے؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین. ان فرشتوں نے کہا کہ ہمیں ایک مجرم قوم کی طرف عذاب دے کر کے بھیجا گیا. کون سی مجرم قوم تھی؟ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم تھی، جس کے بارے میں ہم اس کے پہلے بھی بتا چکے ہیں. تو ہم اس قوم کی طرف بھیجے گئے. کیوں بھیجے گئے ہیں؟ لنرسل علیہم حجارتا من طین. ہم ان کے اوپر پتھروں کی بارش کرنے کے لیے آئے. مسومتا عند ربک للمسرفین. اور ان پتھروں پر آپ کے رب کے پاس پہلے سے نشان لگا ہوا ہے کہ وہ حد سے تجاوز کرنے والے اور اللہ کے قانون سے بغاوت کرنے والوں کے اوپر وہ پتھر برسے گا. ہر آدمی جس کے اوپر پتھر برسے گا، اس کا نام لکھا ہوا ہے، اس پر نشان لگا ہوا ہے. فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین. اللہ کہتا ہے کہ اس پوری بستی میں صرف ایک گھر ایسا تھا جو مسلمان کا گھر تھا. صرف حضرت لوط علیہ السلام کا گھر ایسا تھا جس پر عذاب نہیں آیا، ورنہ پوری بستی پر اللہ کا عذاب آیا. اس میں ایک دائی کو سبق ملتا ہے، ایک مبلغ کو سبق ملتا ہے، ایک توحید کی دعوت دینے والے کو سبق ملتا ہے کہ جب لوط علیہ السلام جیسے پیغمبر کے اوپر ایمان لانے والا کوئی نہیں تھا، ان کی فیملی کے علاوہ پوری قوم میں کوئی مومن نہیں تھا، تو ہم دعوت کریں، ہم اللہ کے دین کا کام کریں، لوگ نہیں مانیں گے، لوگوں کا نقصان. ہمارا کام ہے اللہ کے دین کو پہنچا دینا، ہمارا کام ہے اللہ کی توحید کو پہنچا دینا. اس کے بعد کائنات کے بارے میں ایک حقیقت بتائی گئی. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ. ہم نے آسمانوں کو طاقت سے بنایا ہے اور ہم اس کائنات کو پھیلا رہے ہیں، ایکسٹینشن کر رہے ہیں. 1925 میں ایڈوین ہبل نام کا ایک سائنٹسٹ تھا، اس نے یہ بات بتائی کہ دنیا میں جو گیلیکسیز ہیں، کائنات میں جو گیلیکسیز ہیں، یہ ایک دوسرے سے دور ہو رہی ہیں، دنیا پھیل رہی ہے. جیسے جیسے وقت آگے بڑھ رہا ہے، کائنات پھیل رہی ہے، کائنات میں ایکسپینشن ہو رہا ہے. یہ 1925 کی کھوج ہے اور ریسرچ ہے. قرآن کریم 1400 پہلے بتا رہا ہے. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ. ہم اس کائنات کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں، پھیلا رہے ہیں، اس کائنات میں ایکسپینشن ہے. اس کے بعد بتایا گیا کہ اللہ کی طرف بھاگو. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ. اللہ کی طرف بھاگو. دنیا میں انسان جس چیز سے ڈرتا ہے اس سے بھاگتا ہے. اللہ اکلوتی ایسی ذات ہے، اللہ کی ہستی ایسی ہے کہ انسان اللہ سے جب ڈرتا ہے تو اللہ کی طرف بھاگتا ہے، اللہ سے نہیں بھاگتا، اللہ کی طرف بھاگتا
और किसी मुफस्सिर ने इस आयत पर बड़ा अच्छा कमेंट किया है, बड़ी अच्छी तफसीर में एक बात कही है कि देखो टारगेट जितना अहम होता है इंसान की स्पीड उतनी तेज होनी चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान में रोजी रोटी का मसला आया तो कहा फंशु फी मना के लिहा, जमीन में चलो। जब नमाज का मामला आया तो अल्लाह ने सूरह जुमा के अंदर कहा फसअउ इला जिक्रिल्लाह, अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो भागो। और जब अल्लाह की तरफ भागने का हुक्म दिया गया तो यहां सूरह ज़ारियात में क्या फरमाया गया, फफिरु इलल्लाह, अल्लाह की तरफ भागो, अल्लाह की तरफ दौड़ो। दुनिया के जब टेंशन और दुनिया के गम तुम्हें परेशान कर दें, तुम्हारा मलजा तुम्हारा मावा अल्लाह है, तुमको पनाह मिलेगी तो अल्लाह की बारगाह में मिलेगी। दुआए कुनूत में अल्लाह के नबी एक जुमला पढ़ते थे, ला मलजा वला मंजा मिनका इल्ला इलैक, ऐ अल्लाह तेरे सिवा कोई शेल्टर नहीं है, कोई पनाह की जगह नहीं है, और तेरे सिवा कौन है जिसके पास हमें नजात मिलेगी, हमारा आसरा तू है, हमें पनाह देने वाला तू। फिर इल्लाह, अल्लाह की तरफ भागो। उसके बाद इंसानों और जिन्नात के क्रिएशन का पर्पस बताया गया, अल्लाह ने इंसानों को क्यों पैदा किया, अल्लाह ने जिन्नात को क्यों पैदा किया। वमा खलकतुल जिन्ना वल इंस इल्ला लियाबुदून, हमने इंसानों को और जिन्नात को सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। इंसानों और जिन्नात को हमने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अब सवाल ये पैदा होता है इबादत किस चीज को कहते हैं, क्या सिर्फ नमाज इबादत है, क्या सिर्फ रोजा इबादत है, क्या सिर्फ खाने काबा का तवाफ कर लेना इबादत है? नहीं, जिंदगी को अल्लाह की मर्जी के मुताबिक गुजारा जाए तो बच्चों की तरबियत भी इबादत है, बीवी के मुंह में खाना खिलाना भी इबादत है, वालिदैन की खिदमत भी इबादत है। इबादत का मतलब है कि जिंदगी को अल्लाह की मर्जी के मुताबिक गुजारा जाए। तो हम कह सकते हैं कि हमारी जिंदगी का मकसद अल्लाह तबारक व तआला को राजी करना है, और इसीलिए अल्लाह ताला ने अपने नबी से कहलवाया कुल इन सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ऐ नबी आप ऐलान कर दीजिए मेरी नमाज अल्लाह के लिए, मेरी कुर्बानी अल्लाह के लिए, मेरा जीना अल्लाह के लिए, मेरा मरना अल्लाह के लिए, मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। आज हमने जिंदगी का मकसद क्या बना के रखा, कोई कमाने को मकसद बना के बैठा, कोई अपनी शहवानी ख्वाहिशात को पूरा करने को अपना मकसद बना के बैठा, किसी को खाने और पीने के अलावा कुछ नहीं सोचता, किसी को दुनिया में औरतों में बड़ा इंटरेस्ट है, किसी को मकानात में बड़ा इंटरेस्ट है। जाहिर है अल्लाह ताला ने ये तमाम ख्वाहिशात तो हमारे अंदर रखी, मगर ये ख्वाहिशात हमारी जिंदगी का मकसद बन जाए तब गलत है। जिंदगी का मकसद औरत को मत बनाओ, जिंदगी का मकसद दौलत को मत बनाओ, जिंदगी का मकसद मकान को मत बनाओ, जिंदगी का मकसद बिजनेस को मत बनाओ। जिंदगी इतनी हकीर नहीं है, जिंदगी इतनी सस्ती नहीं है। अल्लाह ने हमें पैदा किया है अपनी इबादत। उसके बाद सूरह तूर शुरू होती है। सूरह तूर में अल्लाह ताला ने एक बड़ी प्यारी बात बताई, ऐसे तो पूरा कुरान बहुत प्यारा है। जन्नत में जब जन्नती जाएंगे तो एक सवाल पैदा हुआ, बाप जन्नत में गया और बेटा भी जन्नत में गया, लेकिन बाप जिस लेवल का मुत्तकी है बेटा उस लेवल का मुत्तकी नहीं। भाई जन्नत में भी तो लेवल होंगे ना, जन्नत में भी क्लास होंगे। जन्नत का जो सबसे हाईएस्ट क्लास है उसका नाम है फिरदौस, और इसीलिए अल्लाह के नबी ने अपनी उम्मत को तालीम दी है कि जब तुम अल्लाह से जन्नत मांगो तो सिर्फ जन्नत मत मांगो, जन्नतुल फिरदौस मांगो, जन्नत का जो हाईएस्ट क्लास है, जो सबसे ऊंचा दर्जा है। अब एक सवाल ये पैदा होता है कि बाप तो फिरदौस में है, बाप हायर क्लास में है, और औलाद लोअर क्लास में है, जन्नत ही में है लेकिन लोअर क्लास में। दुनिया में आदमी चाहता है कि बाप के साथ रहे, बाप चाहता है बेटा मेरे साथ रहे। ये भी बहुत बड़ी नेमत होती है कि इंसान अपनी फैमिली के साथ रहे। सारी खुशियां इंसान के पास है और फैमिली पास में नहीं, बेकार है ना। इंसान खुशियों को अपनी फैमिली के साथ शेयर करता है। अब एक सवाल ये पैदा हुआ कि अगर बाप भी जन्नती है और बेटा भी जन्नती है और बाप और बेटे के क्लास में फर्क है, तब तो जन्नत में खुशी तो मिलेगी मगर खुशी फीकी रहेगी, बाप अलग है बेटा अलग है। अल्लाह ने कहा नहीं, हम ये खुशी भी तुमको वहां देंगे।
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم جو لوگ ایمان لائے اور ان کی اولاد بھی ان کے نقش قدم پر چلتی رہی, ان کی اولاد بھی ایمان والی تھی, ان کی اولاد بھی جنت میں جانے والا عمل کر رہی تھی. الحقنا بهم ذریتهم ہم ان کی اولاد کو ان کے ساتھ ملا دیں گے. وما التناهم من عملهم من شيء اور ہم ان کے عمل میں کوئی کمی نہیں کریں گے. کیا مطلب بھئی؟ ٹرین میں کبھی آپ نے سفر کیا ہوگا تو ٹرین میں ایک سسٹم ہوتا ہے اپ گریڈ کرنے کا. آپ نے ٹکٹ بنایا AC 3 ٹائر کا اور ریلوے نے آپ کو جو ہے اس کو اپ گریڈ کر کے AC فرسٹ کلاس کر دیا, اپ گریڈ کر دیا نا. اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جنت میں بھی ہم اپ گریڈ کر دیں گے, ڈاؤن گریڈ نہیں کریں گے. بھائی باپ اور بیٹے الگ الگ ہیں, باپ کا لیول اونچا ہے بیٹے کا لیول نیچا ہے, تو ایسا بھی تو ہو سکتا تھا کہ باپ کو اللہ بیٹے کے لیول میں کر دے. نہیں, بیٹے کو باپ کے لیول میں کر دے گا. اللہ ڈاؤن گریڈ نہیں کرے گا, اللہ اپ گریڈ کرے گا. کتنا رحیم ہے ہمارا مالک, کتنا رحیم ہے ہمارا رب کہ اس نے ہمارے ایمان کی کیسی لاج رکھی, وہ جنت میں ہمیں کیسی خوشیاں دے گا کہ باپ اور بیٹے کے مرتبے الگ ہیں. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم بیٹے اور باپ کو ملا دیں گے تاکہ فیملی بن جائے وہاں جنت میں بھی ہم ایز اے فیملی رہیں, پریوار کی طرح سے, ایک فیملی کی طرح سے ہم جنت میں رہیں. اس کے بعد سورہ نجم شروع ہوتی. سورہ نجم کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی, والنجم اذا ہوا, قسم ہے ستارے کی جب وہ غائب ہو جائے, جب وہ ڈوب جائے. ما ضل صاحبکم وما غوا, اے میرے نبی کا انکار کرنے والے مکہ کے کافروں, تمہارا یہ ساتھی میرا نبی محمد نہ تو گمراہ ہوا ہے نہ بھٹکا ہے. ما ضل صاحبکم وما غوا, میرے نبی کے نہ عمل میں کوئی خرابی ہے نہ علم کے اندر کوئی خرابی ہے. انسان کے عمل میں خرابی ہو تو عربی میں کہتے ہیں وہ گمراہ ہو گیا, ضلّ. اور انسان کے علم کے اندر اگر گمراہی ہو تو کہتے ہیں غوا, وہ سرکش ہو گیا. اللہ کہہ رہا ہے میرے نبی کا علم بھی معصوم ہے, میرے نبی کا عمل بھی معصوم ہے. ما ضل صاحبکم وما غوا, میرے نبی کے نہ علم کے اندر کوئی خرابی ہے نہ عمل کے اندر کوئی خرابی. میرا نبی تو 40 سال تمہارے بیچ میں رہا ہے, اس کی زندگی تمہارے سامنے بالکل ٹرانسپیرنٹ ہے, تم نے دیکھا ہے وہ کیسے ہیں. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, میرے نبی اپنی خواہش سے کچھ نہیں بولتے, اپنے من سے کچھ نہیں بولتے, تو وہی بولتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو پیغام دیتا ہے, اللہ کے حکم سے بولتے ہیں. یہاں تک کہ اللہ کے نبی غصے میں بھی کوئی ایسی بات نہیں بولتے جو اللہ کی مرضی کے خلاف. ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول کی ہر بات کو لکھ لیتا تھا تو لوگوں نے مجھے منع کیا. اچھا, اس سے ایک بات یہ بھی پتہ چلی کہ صحابہ جیسے قرآن لکھتے تھے ویسے حدیثوں کو لکھتے بھی تھے, بہت سارے صحابہ حدیثوں کو لکھ لیا کرتے تھے. تو حضرت عبداللہ کہتے ہیں میں ہر حدیث کو لکھ لیتا تھا تو لوگوں نے مجھے منع کیا, کہا کہ اللہ کے رسول انسان ہیں اور کبھی کبھی غصے میں بھی ہوتے ہیں اور غصے میں ہو سکتا ہے کوئی غلط بات آپ کے منہ سے نکل جائے, لہٰذا ہر بات مت لکھا کرو. حضرت عبداللہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اللہ کے نبی نے فرمایا لکھا کرو. فوالذی نفسی بیدہ, اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, ما یخرج منہ الا حق, میرے منہ سے صرف وہی بات نکلتی ہے جو حق ہو. تو اللہ نے کہا کہ میرا نبی معصوم ہے, میرا نبی اپنی مرضی سے کچھ نہیں بولتا. علمہ شدید القوا, اور میرے نبی کو قرآن سکھانے والا جو ٹیچر ہے وہ جبریل جیسا مضبوط فرشتہ ہے. انسان کی تربیت کا پتہ اس کے ٹیچر سے نہیں لگتا ہے. انسان کا ٹیچر اگر بد اخلاق ہو تو اسٹوڈنٹ بھی بد اخلاق ہو. اللہ کہہ رہا ہے میرے نبی کا ٹیچر کون ہے, میرے نبی کو سکھانے والا کون ہے, جبریل ہے جس کی طاقت کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا. یہ فرشتوں کا سردار جو روح الامین ہے, جس کے پر بہت مضبوط ہے, جس کے قوا بہت مضبوط. علمہ شدید القوا, میرے نبی کا ٹیچر جبریل ہے. اس کے بعد ایک بات یہ بتائی گئی کہ برے لوگوں کو ان کی برائی کا بدلہ دیا جائے گا, اچھے لوگوں کو ان کی اچھائی کا بدلہ دیا جائے. لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا, برے لوگوں کو ان کی برائی کا بدلہ دیا جائے گا. وجزی الذین احسنوا بالحسنی, اور اچھے لوگوں کو حسنہ دی جائے گی. حسنہ مینس خوبصورت, جنت اتنی خوبصورت ہے کہ اللہ نے اس کا نام ہی حسنہ رکھ دیا. اچھے لوگوں کو جنت دی جائے گی.
अब सवाल ये पैदा हुआ कि अच्छे लोग कौन है, तो अल्लाह ने अच्छे लोगों की बड़ी प्यारी पहचान बताई, अल्लज़ीन यजतनिबून कबाइरल इस्म वल फवाहिश। अच्छे लोग वो हैं जो बड़े बड़े गुनाहों से अपने आप को बचाते हैं। छोटे छोटे गुनाहों को तो अल्लाह वजू से माफ कर देगा, नमाज से माफ कर देगा, बड़े बड़े गुनाह, कबीरा गुनाह, मेरे नेक बंदे उनसे बचते हैं। वल फवाहिश, और वो जिनाकारी से बचते हैं, वो बदकारी से बचते हैं, वो लिवातत से बचते हैं, वो गंदे कामों से बचते हैं। इल्लल्लमम इल्लल्लमम, हाँ कभी कभार इंसान होने के नाते कभी कोई चूक हो जाए, अलग बात। मेरे नेक बंदे गुनाहों के रास्ते पर नहीं चलते हैं, इंसान हैं, गुनाह हो सकता है, लेकिन वो बचाते हैं अपने आप। इल्लल्लमम, कितना हमारा परवरदिगार कितना रहीम है, वो हमारी फितरत को भी जानता है, वो जानता है कि हम कमज़ोर हैं, वो जानता है कि हमसे गुनाह हो सकता है, तो वो उसका भी इजहार कर रहा है, वो एक्सेप्शन भी बयान कर रहा है। इल्लल्लमम, मेरे नेक बंदे कभी कभी गलत काम कर देते हैं। वइन्ना रब्बका वासिउल मग़फिरा, और ए नबी आपका रब बहुत बख्शने वाला, बहुत माफ़ करने वाला है। وَهُوَ عَالَمُ بِكُمْ إِذَنْ شَاكُمْ مِنَ الْأَرْضِ, اللہ سے زیادہ تم کو کون جانے گا, اللہ نے تم کو زمین سے پیدا کیا, اللہ نے تم کو مٹی سے پیدا کیا, اللہ وَهُوَ عَالَمُ بِكُمْ إِذَنْ شَاكُمْ مِنَ الْأَرْضِ وَإِذَنْ تُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّحَاتِكُمْ, میرے بندو جب تم اپنی ماں کے پیٹ میں تھے, جب دنیا کی نظروں سے تم اوجھل تھے, تمہیں دیکھنے کے لیے الٹرا ساؤنڈ کرانا پڑتا تھا, ڈاکٹر بھی تمہیں دیکھنے کے لیے الٹرا ساؤنڈ کراتا تھا کہ تم ماں کے پیٹ میں کس حال میں ہو, وَإِذَنْ تُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ, تمہارا رب تو وہ ہے, تمہارا اللہ تو وہ ہے کہ تم ماں کے پیٹ میں تھے, وہاں پر بھی اللہ تم پر نظر رکھے ہوئے تھا, اللہ خوب جانتا تھا تمہاری دھڑکن چل رہی ہے کہ نہیں چل رہی ہے, تمہاری سانسیں چل رہی ہیں کہ نہیں چل رہی ہیں, تم ماں کے پیٹ میں کون کون سے پروسیس سے گزرے ہو, اللہ تعالیٰ تو ان سب چیزوں کو جانتا ہے۔ میرے بندو, جو اللہ ماں کے پیٹ میں تم کو جانتا تھا, کیا دنیا میں آنے کے بعد وہ تم کو نہیں جانے گا؟ فلا تزکو انفسکم, لہذا اپنے تقویٰ کا, اپنے تقویٰ اور اپنی خوبیوں کا بیان مت کرو, اپنے آپ کو بہت نیک مت سمجھو۔ وعالم بمن اتقا, اللہ کو خوب بتائیں کہ کون کتنے پانی میں ہے۔ انسان اپنے منہ سے اپنی بڑائی نہ کرے, اپنے تقویٰ اور اپنی طہارت کا اعلان نہ کرے, اللہ کو خوب پتا ہے کہ سفید کپڑے کے پیچھے کتنے داغ ہیں۔ اللہ تو دل کے داغوں کو جانتا ہے بھائی, دنیا تو آپ کو آپ کے ظاہر سے جانتی ہے, دنیا تو آپ کو آپ کے کپڑوں سے جانتی ہے, دنیا تو آپ کو آپ کے اخلاق سے جانتی ہے, اور اللہ تو یہاں دل کے اندر کتنے داغ ہیں اللہ تو وہ بھی جانتا ہے۔ لہٰذا اللہ منع کر رہا ہے, خبردار اپنے آپ کو کیریکٹر سرٹیفکیٹ مت دو, فلا تزکو انفسکم, اپنا تزکیہ مت کرو, اپنی پاکی مت بیان کرو, اللہ کو خوب پتا ہے کون کتنے پانی میں۔ اس کے بعد سورہ قمر شروع ہوتی ہے۔ سورہ قمر میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کے بارے میں پانچ بار ایک ہی بات ریپیٹ کی, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے سمجھنے کے لیے, ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے نصیحت حاصل کرنے کے لیے, ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے یاد کرنے کے لیے, ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے دل میں اتارنے کے لیے۔ فہل من مدکر, کیا ہے کوئی جو قرآن سے نصیحت حاصل کرے, کیا ہے جو کوئی جو قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرے؟ اسی ہندوستان کی سرزمین پر وہ دور بھی گزرا ہے جب تاج محل تو بن رہے تھے, جب لال قلعہ تو بن رہا تھا, جب جامع مسجد تو بن رہی تھی, جب آپ کے بیجاپور میں گول گنبد تو بن رہا تھا, مگر اس ہندوستان کی سرزمین پر قرآن کریم کو پڑھنے کی, اس کو سمجھنے کی پبلک کو اجازت نہیں تھی۔ ارے قرآن کو تم سمجھو گے؟ قرآن کو سمجھنے کے لیے اور قرآن کا معنی اور مطلب جاننے کے لیے 18 18 علوم کی ضرورت پڑتی۔ دنیا بھر کی تحریریں فارسی میں لکھی جاتی تھی, قرآن کا ٹرانسلیشن فارسی میں نہیں ہوا تھا, منع تھا, نہیں قرآن کا ٹرانسلیشن نہیں کیا جا سکتا۔ اس دور میں اللہ اپنی رحمتیں نازل کرے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے اوپر, انہوں نے اس جمود کو توڑا تھا اور انہوں نے اس سمندر میں پہلی کنکری پھینکی تھی اور پہلا جو ہے جوش مارا تھا۔ قرآن کریم کا پہلا پرشین ٹرانسلیشن ہندوستان کی سرزمین پر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے کیا۔
उनके बाद उनके दो बेटों ने, एक बेटे का नाम था शाह रफीउद्दीन देहलवी और एक बेटे का नाम था शाह अब्दुल कादिर देहलवी, एक बेटे ने लफ्जी तर्जुमा किया कुरान का। लफ्जी तर्जुमा का मतलब वर्ड बाई वर्ड, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें वास्ते अल्लाह के जो रब है सारे जहान का, ये वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन किया था शाह रफीउद्दीन। और कुरान का पहला बामुहावरा तर्जमा, जो उस जमाने के मुहावरे के हिसाब से, उस जमाने की लैंग्वेज और लिटरेचर के हिसाब से था, उनके दूसरे भाई ने शाह अब्दुल कादिर ने लिखा था। और फिर इसी खानदान के एक फर्द थे शाह इस्माइल शहीद, जिन्होंने उस जमाने में जब कब्र परस्ती और मजार परस्ती का दौर दौरा था, उन्होंने तकवियतुल ईमान जैसी तौहीद और अकीदे की किताब लिखी, जिसने पूरे हिंदुस्तान में इनकलाब बर्पा किया और लाखों लोगों को के हिदायत देने का जरिया बन गई होगी। तो कुरान, अल्लाह कह रहा है कुरान को हमने आसान बनाया, यहां तो पाबंदी थी कि साहब कुरान का तर्जमा नहीं हो सकता। जब उन्होंने कुरान का ट्रांसलेशन किया तो उनके ऊपर कुफ्र के फतवे लगाए उस जमाने के दरबारी मौलवियों ने, दरबारी मुल्लों ने कहा इन्होंने कुरान का ट्रांसलेशन कर दिया। तो कुरान से दूर रखने के ये सब टैक्टिक है, ये सब तरीके। हम भी आपसे ये नहीं कहते कि आप कुरान का अपने मन से आप तर्जमा करें, अपने मन से तफसीर करें। कुरान के ऑथेंटिक तर्जमा और तफसीर को सामने रखें, कुरान पर गौर करें, और फिर भी अगर कुरान की कोई बात ना समझ में आए तो अहले इल्म से राब्ता करें। लेकिन कुरान सब चूमने की किताब नहीं है मेरे भाई, कुरान धो के पीने की किताब नहीं है, कुरान अलमारी में डेकोरेट करने की किताब नहीं, कुरान तो यहां उतारने की किताब है, कुरान दिल में सजाने, कुरान तो रूह की गंदगियों को दूर करने की किताब है। और आज मुसलमान चाहे हिंदुस्तान हो चाहे पूरी दुनिया हो, ये जितना लात जूता खा रहा है उसकी बहुत बड़ी वजह ये, हम कुरान से दूर है। अल्लाह तबारक व तआला का आखिरी पैगाम भी, हमारे किसी अजीज का पैगाम आ जाए, व्हाट्सएप पर मैसेज आ जाए, हम दो दिन मैसेज ना देखे हमारा दोस्त नाराज हो जाएगा कि तू मुझे दोस्त समझता है कि नहीं समझता है, मैंने तुझे व्हाट्सएप किया तूने मेरा मैसेज नहीं देखा। हमारा रब, हमारा परवरदिगार, उसने इतना अहम मैसेज कुरान की शक्ल में हमें दिया है और हम उसको बस यालमुन तालमुन की हैसियत से रट्टू तोते की तरह बस पढ़ करके सवाब हासिल करने की नीयत से रख देते, उसको कभी समझने की कोशिश नहीं करते कि हमारा रब हमसे क्या कह रहा है। ये वो बात थी जिसको अल्लाह ताला ने सूरह कमर में 5 बार रिपीट किया, वलकद यस्सरनल कुरान, हमने इस कुरान को आसान बनाया है जिक्र के लिए। अब जिक्र का एक मतलब होता है मेमोराइज करना, याद करना। भाई इतनी मोटी किताब है कुरान, 30 पारे की किताब है, 6,000 से ज्यादा उसके अंदर आयतें हैं, 114 सूरतें हैं, और फिर हमारी लैंग्वेज भी नहीं है अरबी, अरबी तो हमारी लैंग्वेज नहीं है, मगर 7 साल का बच्चा कुरान याद कर लेता है और बगैर देखे तरावी में पूरा सुना देता है। ये कमाल नहीं है, ये मिरेकल नहीं है, ये अल्लाह का मोजज़ा नहीं है, ये कुरान की खास बात है। कुरान को अल्लाह ने आसान बनाया है याद करने के लिए। वलकद यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्री, हमने इस कुरान को आसान बनाया है याद करने के लिए, हमने इस कुरान को आसान बनाया है समझने के लिए, हमने इस कुरान को आसान बनाया है नसीहत हासिल करने के लिए। फहल मिन मुद्दकिर, क्या है कोई जो इससे नसीहत हासिल करे। उसके बाद सूरह रहमान शुरू होती है। सूरह रहमान के बारे में एक ज़ईफ़ हदीस बहुत मशहूर है आवाम के दरमियान कि सूरह रहमान कुरान का दिल है, ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन हाँ सूरह रहमान के अंदर एक रिदम है, उसकी आयतों में एक अजीब व गरीब किस्म का लुत्फ है, जब इसको एक अच्छी आवाज में कोई पढ़ता है तो दिल और दिमाग पर बड़ा अच्छा असर होता है। अर्रहमान अल्लमल कुरान, खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। इस सूरत की शुरुआत हो रही, इसकी बिगिनिंग हो रही है। अल्लाह ताला ने अपने 99 नामों में से जो सबसे टॉप का नाम है उससे इस सूरत को स्टार्ट किया। अर्रहमान, सबसे ज्यादा रहम करने वाली जात, अल्लमल कुरान, सबसे ज्यादा रहम करने वाली जात ने सबसे बड़ी नेमत तुमको कुरान दी है। अल्लमल कुरान, उसने कुरान सिखाया है। खलकल इंसान, उसने इंसान को बनाया है। उसकी सारी मखलूकात में इंसान का जो मकाम है वो किसी और को हासिल नहीं है, उसने इंसान को बनाया। और इंसान को बनाने के बाद अल्लमहुल बयान, इंसान को बोलना सिखाया। जानवर अपनी बात को एक्सप्रेस नहीं कर सकता, इंसान को अल्लाह ने एक्सप्रेशन का हुनर दिया, अपनी बात को बयान करने का हुनर। और आज भी दुनिया में इंसान अपनी जुबान से पहचाना जाता है,
अरबी का एक शायर कहता है, लिसानुल फुआ लिसानुल फता निस्फुन व निस्फुन फुआदुहु, इंसान की जुबान और इंसान का दिल यही तो है इंसान के अंदर, आधा उसकी जुबान है और आधा उसका दिल है। फलम यबक इल्ला सूरतुल्लह वद्दमु, अब अगर जुबान को निकाल दो और दिल को निकाल दो तो इंसान के अंदर बस गोश्त है, खून है, बस कुछ और क्या बचा है। इंसान के अंदर दो ही चीजों तो इंपॉर्टेंट है, इंसान का दिल है और इंसान की जुबान है। तो अल्लाह कह रहा है अल्लमहुल बयान, हमने इंसान को बयान सिखाया, इंसान को बोलना सिखाया। उसके बाद आगे फरमाया कुल्ल मन अलैहा फान, रूए जमीन पर कायनात में जितनी भी चीजें हैं, जितने भी मखलूकात हैं, सबको फना हो जाना है, सबको खत्म हो जाना है। दुनिया में न नबी हमेशा रहने के लिए आए, न रसूल हमेशा रहने के लिए आए, न फरिश्ते हमेशा रहेंगे। कुल्ल मन अलैहा फान, तमाम की तमाम चीजें फना हो जाएं, सबको मौत है। जब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे तो मौत का फरिश्ता भी मर जाएगा, उसको भी मौत आ जाएगी, और उसके बाद जब दोबारा सूर फूकी जाएगी तब सबके सब उठेंगे। कुल्ल मन अलैहा फान, सबके सब फना हो जाएंगे। वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, बाकी रहने वाली अगर कोई जात है, बाकी रहने वाला अगर कोई चेहरा है तो अल्लाह का चेहरा है जो जलाल वाला है, जो इकराम वाला है। उसके बाद कहा गया कि अगर अल्लाह से डरोगे तो अल्लाह एक जन्नत नहीं देगा, अल्लाह दो जन्नत देगा। وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان, जो अपने रब के सामने खड़ा होने से डर गया, अपने रब के सामने हिसाब देने से डर गया, अल्लाह ताला उसको दो जन्नतें देगा, दो बागात देगा। अल्लाह के सामने खड़े होने से डर गया, जब तन्हाई में आपको कोई गुनाह करने की तरफ शैतान दावत दे तो कुरान की यह आयत याद करो कि शैतान मैं तेरे रास्ते पर चल करके जहन्नम में जाऊं, कि मेरा रब कह रहा है कि तुम मुझसे डरेगा तो हम दो जन्नतें तुझको देंगे। उसके बाद जन्नत की हूरों का जिक्र किया, फीहिन्न कासिरातु तर्फी, जन्नत के अंदर ऐसी औरतें होंगी जो नजरों को झुकाए हुए होंगी, यानी जन्नती हूरों की खूबसूरती का तारीफ का जिक्र करते हुए अल्लाह ने उनकी हया का जिक्र किया, उनकी आंखों का जिक्र किया कि उनकी आंखें झुकी हुई, वो बेहया नहीं होंगी, वो जिनकी बीवी बनाई जाएंगी उसके सिवा किसी को देखेंगे भी नहीं। लम यतमिसहुन्न इंसुन क़ब्लहुम वला जान, उनको न किसी इंसान ने टच किया होगा न किसी जिन ने टच किया होगा। फिर आगे फरमाया फबी अय्या लाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। फिर फरमाया कअन्नहुन्न अल्याकूत वल मरजान, वो इतनी खूबसूरत होंगी जैसे डायमंड होता है, जैसे रूबी होता है, जैसे कोरल होता है, जैसे ये समुंदर के अंदर के जो खूबसूरत मोती होते हैं, वो जन्नत की औरतें इतनी खूबसूरत होंगी तुम्हारे तसव्वुर से भी बहुत ऊपर होंगी, वो याकूत के जैसी होंगी, वो मरजान के जैसी हो। इंसान उन औरतों को पाने की तलब में अल्लाह को राजी नहीं करता, इंसान दुनिया की औरतों के चक्कर में क्या क्या करता है। कअन्नहुन्न अल्याकूत वल मरजान, वो याकूत और मरजान वो लाइक रूबी एंड कोरल, वो डायमंड की तरह, हीरे की तरह खूबसूरत। उसके बाद सूरह वाकया शुरू होती है, कयामत का नाम वाकया भी है। वाकया का मतलब समझते हैं, वाकया का मतलब हैपन होने वाली, वाकये होने वाली। कयामत कोई कहानी नहीं है, कोई दास्तान नहीं है। इज़ा वकातिल वाकया, कयामत होकर के रहेगी। लैस लिवकातिहा काज़िबा, और जिस दिन कयामत होगी कोई इनकार नहीं कर सकता, कोई झूठा नहीं सकता। खाफिज़तुर राफ़िया, कयामत किसी को ऊंचा करेगी किसी को नीचा करेगी। आज दुनिया में बहुत सारे लोग हैं उनके सर झुके हुए हैं अल्लाह के सामने, कल कयामत के दिन उनका सर उठा हुआ होगा। और दुनिया में बहुत सारे लोगों के सर उठे हुए तकब्बुर से, घमंड से, कल कयामत के दिन वो जलील होकर के उनके सर झुके हुए होंगे। खाफिज़तुर राफ़िया, कयामत कुछ लोगों के सर को उठाएगी और कुछ लोगों के सर को झुकाएगी। उसके बाद जन्नत की हूरों की एक खास बात बताई, इन्ना अनशाना हुन्ना इंशा, हमने जन्नत की औरतों को एक नई उठान दी है, एक नए तरीके से पैदा किया। उलमा कहते हैं कि यहां जन्नत की हूरें भी मुराद हो सकती हैं और वो औरतें भी हो सकती हैं जो दुनिया में हमारी शरीक हयात थी।
दुनिया में बाज़ औरतें होती हैं उनके अंदर ऐप भी होता है, जिस्मानी ऐप भी होता है, अखलाकी ऐप भी होता है, मगर अगर जन्नत में जाएंगी तो अल्लाह हर ऐप से पाक कर देगा। इन्ना अनशाना हुन्ना इन्शाआ, हम उनको एक नई उठान देंगे। फजालना हुन्ना अबकारा, और अल्लाह तबारक व ताला जन्नत की तमाम औरतों को कुंवारा बना देंगे। और दुनिया में जाहिर है कि एक औरत बूढ़ी होकर के मरी है, अधेड़ होकर के मरी है, लेकिन जन्नत के तमाम लोग 30 and 33, 30 से 35 साल के बीच में, ये जन्नतियों की उम्र होगी। तो अल्लाह ताला सबको कुंवारा बना दे। उरुबन अत्राबा, और वो जो जन्नत की औरतें होंगी वो अपने शौहरों से बहुत मोहब्बत करने वाली होंगी और उनकी हम उम्र होंगी, उनकी एज की होंगी। इंसान अपनी एज के लोगों के साथ ज़्यादा फ्रेंक होता है, भाई अगर मियाँ बीवी की उम्र बराबर हो तो मोहब्बत ज़्यादा होती है। जन्नती औरतों और जन्नती मर्दों की उम्र बराबर होगी, हम उम्र होंगी। उसके बाद अल्लाह ताला ने आग का जिक्र किया। अरब में दो पेड़ होते थे, एक पेड़ का नाम था मर्ख, एक पेड़ का नाम था आफार। दोनों पेड़ों को टकराते थे तो माचिस का काम करता था वो पेड़। अल्लाह, पेड़ से आग तैयार हो गई। अल्लाह ने फरमाया कि अंतुम अनशातुम शजरतहा अम नहनुल मुंशिऊन, ये बताओ कि ये आग जो हमने पैदा की इसका पेड़ किसने निकाला, हमने निकाला कि तुमने निकाला। नहनु जअलनाहा तज़किरतन व मताअ लिल्मुक़वीन, हमने इस आग को तुम्हारे लिए नसीहत बनाया है। आग में नसीहत क्या है? आग को देख करके जहन्नम की आग को याद करो। आग नसीहत भी है और मताअ लिल्मुक़वीन, मुसाफिरों के लिए बड़ी ज़रूरत की चीज़ भी है। ज़रूरत बाद में बयान की, नसीहत पहले बयान किया। पता ये चला कि आखिरत के लिए जो चीज़ हमारे लिए सबक देती हो उसको हम पहले प्रीफर करें। हम ये देखें कि इस चीज़ में आखिरत का हमारे लिए क्या फ़ायदा है, दुनिया का फ़ायदा बाद में देखें। उसके बाद कुरान के बारे में एक बात बताई गई, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, कुरान को नहीं छू सकते मगर पाक। इससे ये मसला भी ना साबित होता है कि नापाकी की हालत में कुरान को नहीं छू सकते। अब एक मसला ये पैदा होता है कि क्या बग़ैर वज़ू के कुरान को छू सकते हैं? तो बाज़ उलमा तो कहते हैं कि वज़ू करना ज़रूरी है, कंपलसरी है, बग़ैर वज़ू के कुरान को टच नहीं कर सकते। लेकिन जो अक्सर उलमा का मौक़िफ़ है और जो दलील के अतबार से ज़्यादा मजबूत है वो ये है कि वज़ू ये कंपलसरी नहीं है, वज़ू बेहतर है। अगर आप बावज़ू होकर के कुरान की तिलावत करें तो ये बेहतर है, कंपलसरी नहीं है। आप बग़ैर वज़ू के भी कुरान को टच कर सकते हैं, कुरान को पढ़ सकते हैं। उसके बाद इंसान की मौत का नक्शा खींचा जाता है। फलौला इज़ा बलगतिल हुलकूम, मेरे बंदे जब तेरी जान हलक तक पहुंच जाएगी, जब किसी के मरने का टाइम आता है और उसकी जान हलक तक पहुंच जाती है, वह अंतुम ही नहीं जिंतन ज़रूर, और इंसान अपनी आंखों से देख रहा है कि उसका बाप दुनिया से जा रहा है, उसकी माँ दुनिया से जा रही है, बीवी देख रही है कि शौहर उसको उसका दुनिया से जा रहा है, लेकिन इंसान बेबस है, मौत के आगे किसकी चलती है। कोरोना के दौरान कितने लोग चले गए, तड़प तड़प करके दुनिया से गए, कितने लोगों की माँ चली गई, कितने लोगों के बाप चले गए, कोई जवानी में चला गया, कोई अधेड़ होके चला गया। इंसान मर रहा है और हम देख रहे हैं, कुछ कर नहीं सकते। वनहनु अक्रबु इलैहि मिनकुम वलाकिन ला तुबसिरून, उस मरने वाले से सबसे करीब हम हैं। अल्लाह कह रहा है हम हैं, तुम्हें नजर नहीं आ रहा मगर हम तुमसे ज्यादा करीब हैं। तुम्हें लगता है तुम उसकी चारपाई के बगल में बैठे हो, उसके बेड के पास बैठे हो तो तुम ज्यादा करीब, तुमसे ज्यादा करीब हम हैं। फलौला इन कुंतुम गैर मदीनीन, अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम्हें हिसाब और किताब नहीं देना है, तुम्हें अल्लाह ताला को जवाब नहीं देना है, तरजिउना इन कुंतुम सादिकीन, तो जरा तुम मरने वाले की रूह को बचा के दिखा दो, उसकी रूह को लौटा के दिखा दो, उसको मरने से बचा के दिखा दो। नहीं बचा सकते भाई, करोड़ों अरबों की दौलत आप खर्च करके मरने वाले को मौत से नहीं बचा सकते। एक टाइम ऐसा आता है कि डॉक्टर भी है वो कहता है कि साहब हम कुछ नहीं कर सकते। एक टाइम ऐसा था डॉक्टर भी कहता है कि साहब नहीं, हमारे कंट्रोल में नहीं है। ये वही टाइम है जब अल्लाह ने मौत का फैसला लिया। उसके बाद अब सूरह हदीद शुरू होती है। सूरह हदीद की एक आयत बयान करके बात खत्म करता हूं। अलम यानी लिल्लज़ीना आमनु अन तख्शअ कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, क्या ईमान वालों के लिए अभी वो वक्त नहीं आया कि उनके दिल अल्लाह का कलाम सुन करके पिघल जाए?
असल में कुरान की आयतें नाजिल हुई थी, तो सहाबे किराम ज़ाहिर शुरू में परेशानी का दौर था, बाद में जब थोड़ी खुशहाली का दौर आया तो सहाबे किराम के अंदर भी थोड़ा हंसी मजाक होने लगा, थोड़ा सहाबे किराम की ज़िंदगी में भी खुशहाली आ गई। तो अल्लाह ताला अपने नबी के सहाबा को डांट रहा है, अलम यानिल लजीन आमनु अन तख्शा कुलूबहुम लिज़िक्रिल्लाह, क्या अभी ईमान वालों के लिए वो टाइम नहीं आया कि उनके दिल अल्लाह का जिक्र सुन करके पिघल जाएं, नर्म हो जाएं, कांप जाएं। वमा नज़ल मिनल हक, और अल्लाह ने जो हक नाजिल किया है उस हक को सुन करके उनके दिल पिघल जाएं। वला यकूनु कल्लज़ीन उतुल किताब मिन क़ब्ल फ़ताल अलैहिमुल अमद, और ईमान वाले उन लोगों की तरह ना हो जाएं जिनको पहले अल्लाह ने किताब दी थी, यहूदियों को और नसारा को किताब दी गई, फताल अलैहिमुल अमद, और जब एक लंबा पीरियड उनके ऊपर गुजरा तो उनके दिल सख्त हो गए। इसका मतलब ये हुआ कि कुरान से आदमी जितना दूर होगा उसका दिल उतना ज़्यादा सख्त होगा। अगर चाहते हो कि दिल नर्म हो जाए, अगर चाहते हो कि दिल के अंदर अल्लाह का खौफ पैदा हो, तो कुरान और अपने दरमियान गैपिंग को कम करो। आज कुरान और हमारे बीच में गैपिंग बहुत ज़्यादा है मेरे भाई। साल में एक महीना हम कुरान पढ़ते हैं और बाकी 11 महीने में टाइम ही नहीं, इतने बिजी हैं, दुकान पर हैं, कारोबार में हैं, कुरान पढ़ने का टाइम नहीं हमारे पास। हाँ, फेसबुक पर वीडियोस देखने का टाइम है, इंस्टाग्राम पर टाइम पास करने के लिए टाइम है, व्हाट्सएप पर चैटिंग करने के लिए टाइम है, दुनिया की फिल्में और गाने और संगीत और म्यूजिक और आला और बला सब के लिए टाइम है, कुरान के लिए टाइम। फताल अलैहिमुल अमद, अल्लाह कह रहा है यहूदियों की तरह मत हो जाओ कि उनको किताब दी गई और जब लंबा पीरियड गुजरा तो वो फासिक हो गए, उनके दिल सख्त हो गए। तो कुरान और आपके बीच में अगर डिस्टेंस होगा तो जितना डिस्टेंस बढ़ेगा उतना दिल आपका सख्त होता चला जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका दिल नर्म हो जाए तो कुरान से अपने ताल्लुक जोड़ दें। ये थी 27वें पारे की मुंतखब आयात की तफसीर। अल्लाह ताला से दुआ है रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को पढ़ने की, समझने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।